साइड से कोई यदि थ्रेड आपके ऊपर डालता है ना, पिस्टल थ्रेड फ्रंट साइड बोथ हैंड ऑन फोरहेड लेवल। फोरहेड लेवल में यदि लगती है थ्रेड तो क्या करना है हमको, सामने वाला थ्रेड लगा क्या बोलेगा, हैंड्स अप, है ना, बोलिए हैंड्स अप। जैसे हैंड्स अप बोला वहीं से हैंड्स अप करते ही वहीं से ये स्टॉप और मूव। ठीक है, साइड से देखिए, हैंड्स अप, स्टॉप और मूव। स्लो में देख लीजिए, हैंड्स अप। जैसे हैंड्स अप बोलता है हम लोग क्या करना है, यहीं से सीधा पिस्टल को ग्रिप करेंगे इस प्रकार से, और साथ में अटैक भी आ रहा है तो ग्रिप करते ही ये कहाँ नीचे जाना है, और जाना है नीचे जाना है, यहीं से ग्रिप किया, यहीं से नीचे जाना है। ठीक है, और साथ साथ पिस्टल का पॉइंट कहाँ चला गया, ऊपर चला गया, यहीं से किया वन, फिर यहीं से ऊपर उठ, जब हम ऊपर उठेंगे और साथ में पिस्टल का टर्न करेंगे, यहाँ से टर्न करते यहाँ टू टू ग्लोन्स पे हिट, और पैर जैसे हम रखते हैं यहाँ से पिस्टल खींचना और यहीं से फेस पे हिट, पुश, स्टॉप, डोंट मूव। ठीक है, दोबारा गिनती देख लीजिए, जैसे हैंड्स अप बोला यहाँ से होगा 1 1 2 2 3 3 4 जूम, स्टॉप, डोंट मूव।